ये जो इसका नज़ला, खांसी, गले की खराश, बुखार वगैरह चल रहा है, इसके मुतालिक बात करते हैं। देखिए, ये एक ऐसी शिकायत है कि जो पर्सन टू पर्सन भी फैल रही है और हवा के ज़रिए भी फैल रही है। हवा के ज़रिए फैलने का मतलब ये है कि कंजस्टेड पॉपुलेशन है। कोई आदमी चल रहा है, उसने छींक दिया, खांस दिया, वो स्प्रेड हवा के अंदर हो गए ड्रॉपलेट्स, और दूसरे एक तंदुरुस्त आदमी ने जब उसको सांस लिया उस जगह पे तो उसको शिकायत हो गई। तो एयर तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि हवा के ज़रिए फैल रहा है। और पर्सन टू पर्सन ऐसा है कि किसी को शिकायत है, छींक रहे हैं, खांस रहे हैं, रुमाल है उनके पास, उन्होंने रख भी लिया, लेकिन उस रुमाल का हाथ है, आप उनके टच में आए या आप उनके सामने बैठे हैं, उन्होंने ज़ोर से खांस दिया, ज़ोर से छींक दिया, तो ड्रॉपलेट्स जो एयर के अंदर स्प्रेड हुए वो आपने इनहेल कर लिए और आपके अंदर वो जो बीमारी के असर आते हैं वो आप पे मुंतकिल हो गए। तो आपको अपने हाइजीन का ध्यान रखना है, ऐसी जगह से बचना है, कंजस्टेड जगह से बचना है, और जहाँ ऐसी शिकायत हो वहाँ बचना है, जहाँ स्मोकिंग हो रही है वहाँ भी बचना है। होता क्या है इसमें, देखिए, या तो नाक बहती है, रनिंग नोज़, या नाक बंद हो जाती है, स्टफ़ी नोज़ हो जाती है और सांस लेने में दिक्कत होती है, दम घुटता है। और जो हमारे चेहरे पर कुदरत ने साइनसेस बनाई हैं, मैक्सिलरी साइनस है, एथमाइड साइनस है, फ्रंटल साइनस है, इधर स्फेनाइड साइनस है, हमारे चेहरे के आधे हिस्से में चार इधर ये साइनसेस कुदरत ने बनाई है, नज़ले की रतूबत इनमें ठहरती है और यही नाक के ज़रिए फिर हमारे बहती है। और होता क्या है कि ये बीमारी इस किस्म की है कि 2-4 दिन में यही रतूबत गाढ़ी होकर के और डिस्कलरेशन होने लगता है, इसका वाइट से येलो होने लगती है, येलो से ग्रीनिश होकर ख़त्म हो जाता है, साफ़ हो जाता है। ये अक्सर तो ऐसा ही होता है, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो तबीब को ज़रूर दिखाना चाहिए। वो दूसरी बात इसमें क्या होती है कि तबीयत में गिरावट, जिस्म में दर्द, बुखार, सर में दर्द, हाथ पैरों में दर्द, तो हाइड्रेशन का ध्यान रखें, पानी नहीं कम होना चाहिए, लिक्विड चीज़ें लेते रहें, सोप ले लें, पानी भी पिएं, और जितनी भी पीने की चीज़ें उनका इस्तेमाल करें, घर पे आराम करें 1-2 रोज़। और जो मामूली चीज़ें होती है कि जो मॉडर्न ट्रीटमेंट है वो भी इसमें इसी पर डिपेंड करता है कि इसमें डीकंजेस्टेंट चीज़ें दी जाएं, बुखार है तो एंटीपायरेटिक दवा कोई दे दी जाए, और जो रनिंग नोज़ है, एलर्जी वगैरह का पॉइंट ऑफ व्यू से कोई एंटी एलर्जिक दवा दे दी है, बस इसके ऊपर स्टॉप होता है। तो हमारे यहाँ जो चीज़ें हैं, देखिए, इस सिलसिले में पहली चीज़ तो हमने आपको एहतियात बता दी, खट्टी चीज़ें ना लीजिए, ठंडी चीज़ें मत लीजिए, घर पे आराम कीजिए, बाहर मत जाइए, और जो ऐसे लोग हैं उनके कांटेक्ट में मत आइए, हाथों को बार बार धोइए और डिस्टेंसिंग रखिए, जैसे कि कोरोना में था, गए डिस्टेंसिंग रखिए। और दूसरी बात यह है कि धूल मट्टी धुएं से, इन सब चीज़ों से बचना है। और जो घरेलू चीज़ें, जैसे अदरक है, एक 10 ग्राम अदरक ले लीजिए, उसके स्लाइस बना लीजिए, बॉयल कर लीजिए, बॉयल करके उसको छान लीजिए, टेस्ट उसका सही करने के लिए आप उसके अंदर चीनी मिला लीजिए, या आप उसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च पीस करके डाल लीजिए, वो इस्तेमाल कर लीजिए। एक ये है कि रात को सोते टाइम आप हल्दी एक चुटकी लीजिए, 4-5 दाने काली मिर्च के ग्राइंड करिए, पीस लीजिए, उसको दूध में डाल के पका लीजिए और उसको छान कर आप पी लीजिए, या पानी में करके पी लीजिए। देखिए, मैं आपको यूँ बता रहा हूँ कि हल्दी में एक चीज़ होती है कुरकुमिन, और ये जो काली मिर्च होती है जिसको हम इसके अंदर पाइपरिन एक चीज़ होती है, पाइपर नाइग्रम इसको बोलते हैं, काली मिर्च को, और हल्दी को तो आपको मालूम है टर्मरिक के कॉमन नेम है। तो इनमें 2 चीज़ें होती हैं, बहुत इसकी मतलब एफिकेसी बताई गई है बहुत सारी चीज़ों में, और इम्यून सिस्टम में तो बहुत अच्छा काम करती है। और ये जो नज़ला वगैरह शिकायत होती है भी इम्यून की कमी की वजह से, हमारी जो रेजिस्टेंस पावर वीक होती है उसी की वजह से होती है। तो इसलिए ये फ़ायदेमंद चीज़ है, इसका आप इस्तेमाल करें। और बहुत पुरानी बातें हैं कि भाई अदरक का रस निकाल के शहद में मिला के रख लो, बार बार चटाओ, या आप गर्म पानी में नींबू डाल लीजिए, थोड़ा सा शहद मीठा करके 1-2 दफ़ा पी लीजिए। ये घरेलू चीज़ें जो की जाती है इस सिलसिले में, और फ़ायदा भी होता है। ये कुछ मैंने ऐसी चीज़ें बताई। अब दवा के सिलसिले में इसमें आपने सुना होगा कि शरबत सदर, ये फार्माकोपियल मेडिसिन है, और इसको आप पिला सकते हैं। जो शांदा आता है उसे बॉयल करके, डिकॉक्शन एक तरीके का, थोड़ा सा इसमें मिश्री वगैरह मिला के, शहद मिला के आप ये दे सकते हैं। एक लौक सपिस्ता एक दवा आती है, दैट्स वेरी कॉमन, 1 चम्मच उसका आप, आधा चम्मच, 1 चम्मच आप उसको ले सकते हैं। ये ऐसी दवाई है, मैंने चीज़ें बताई जिनका कोई आपको इंशाल्लाह नुकसान तो नहीं होने का, लेकिन फिर भी
आप तबीब के मशवरे से इन तरकीबों को कर सकते हैं। ऐसा ना हो कि आप तो ये करें और शिकायत आपको कुछ और हो, मिसडायग्नोस हो सकता है। इसलिए अगर फ़ायदा ना हो एक ही दिन में तो आप तबीब का मशवरा इसमें ज़रूर लीजिए। अपनी सेहत की हिफाजत कीजिए। ये आपका एक फ्रेंड कुदरत ने पैदा किया है, आप इसकी हिफाजत कीजिए और अपना आपको सेहतमंद रखिए, अपने अहल खाना को सेहतमंद रखिए, अपने बच्चों का ध्यान रखिए, उनको सेहतमंद रखिए। और ये आपको जो वीडियो है इसे आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट किसी और इशू के ऊपर, किसी और हेल्थ के इशू के ऊपर आपसे फिर रूबरू होंगे, फिर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। थैंक यू वेरी मच।